दोस्तों इस बंदे को 30 लाख रुपए फ्री में क्यों मिलेंगे। दोस्तों दरअसल बात ऐसी है कि यह बंदा बहुत ही अच्छा आर्टिस्ट है। ये हमारे प्यारे देश इंडिया में रहता है। एक दिन इसके घर में एक चीनी आर्टिस्ट आता है और इस बंदे को एक चैलेंज देता है कि ये लो मेरा फोटो, अगर तूने ऐसा बना दिया तो मैं तुम्हें 30 लाख रुपए दूंगा। मुझे तो नहीं लगता है कि तुम इंडियन में इतना ताकत है कि तुम ऐसा बना दोगे। तभी ये बंदा कहता है हम इंडियन में बहुत ही ज्यादा टैलेंट होता है, हम इसे आसानी से बना लेंगे। तभी चीनी आर्टिस्ट कहता है कि क्या फायदा बनाकर, ये लोग तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ही नहीं। तभी ये बंदा कहता है इंडियन अपने देश के लिए कुछ भी कर सकता है, तो ये छोटा सा काम क्या है। दोस्तों आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बता दीजिए कि इंडियन अपने देश के लिए कुछ भी कर सकता है। दोस्तों ये बुरा बनकर रेडी हो चुका है। चीनी आर्टिस्ट ने इसे देखने के बाद कहा कि इंडिया वाले कुछ भी कर सकते हैं।